हेलो गाइस, बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो उसमें साउंड फनी इफेक्ट चाहिए होता है। तो आज मैं उसी को आपको ढेर सारा इफेक्ट देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक करके और सब्सक्राइब कर दे। तो चलो बिना देर करते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। आपको देखिए, मैं आपको साउंड सुना देता हूँ। ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा। देखिए, देखिए कितना मस्त मस्त ट्रेंडिंग वाला है फनी साउंड। तो आपको भी इससे यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर अपना मतलब कर सकते हैं, सर्च भी कर सकते हैं। देखिए, हम सर्च करते हैं फा फा वाला, फा फा करे। देखिए, तो आप लोग तो साउंड सुन लिए, तो चलिए हम बताते हैं इसे कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसे करना है। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है। देखिए, यहाँ पर बहुत सारा ऐप्स आ गया। तो इसमें आपको कौन सा डाउनलोड करना है मैं बताता हूँ। आप इसमें से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा जो फर्स्ट नंबर पर है, ये वाला। आप लोग इस फीलिंग भी देख लीजिएगा। इसे डाउनलोड कर लेना। तो फाइनली मेरे में डाउनलोड है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, यहाँ पर यह है ना, यह यहाँ पर मेरा डाउनलोड है। तो मैं अभी इसे डाउनलोड नहीं करूँगा, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। देखिए, यहीं पर आपको ढेर सारा साउंड इफेक्ट मिल जाएगा भाई। आपका कॉमेडी वीडियो इतना रैंक करेगा, वीडियो पर व्यूज आएगा मिलियंस में। देखिए, यहाँ पर आ चुका है। आप जो भी डाउनलोड करना चाहते हैं उसे देखिए। ये देखिए, यहाँ पर करना है और यहाँ पर तीसरे नंबर पर लिंक वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टाइप कर देना है इस तरह से। ठीक है, टाइप करने के बाद इसे इस तरह से कॉपी करके और आ जाइएगा क्रोम में। क्रोम में आने के बाद यहाँ पर वो लिंक को इस तरह से पेस्ट कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए, आपको सबसे नीचे दिख रहा है, यहाँ पर ये दिख रहा है, इस पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपका गैलरी में जो सेव हो चुका है, देखिए मैं सुना देता हूँ। गैलरी में सेव हो चुका है। तो आशा करते हैं आप सभी को यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब कर दे और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़ जाएं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय।